हेलो स्टूडेंट्स, टुडे आई विल स्टार्ट अनदर टॉपिक दैट इज द रोल ऑफ प्रॉफिट इन द बिजनेस। बिजनेस में प्रॉफिट का क्या रोल होता है? सो फर्स्ट इज सर्वाइवल। बेसिकली प्रॉफिट इज अ सोर्स ऑफ इनकम फॉर द बिजनेस एंड बिजनेसमैन। यानी प्रॉफिट एक सोर्स है बिजनेसमैन के लिए भी और बिजनेस के लिए भी। विदाउट एडुकेट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट नो बिजनेस कैन नॉट सर्वाइव। बिना एडुकेट अमाउंट से कोई भी बिजनेस सर्वाइव नहीं कर पाएगा और ना ही बिजनेसमैन अपनी फैमिली को सर्वाइव कर पाएगा। बिजनेस इसलिए करा जाता है ताकि एडुकेट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट आए और बिजनेस को सर्वाइव कराया जाए, आगे बढ़ाया जाए और अपनी फैमिली की लाइवलीहुड को भी देखा जाए। सो बेसिकली प्रॉफिट इज अ सोर्स ऑफ इनकम फॉर बिजनेसमैन एंड बिजनेस। तो प्रॉफिट एक सोर्स ऑफ इनकम है बिजनेसमैन के लिए और बिजनेस के लिए। एंड विदाउट एडुकेट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट नो बिजनेस कैन सर्वाइव। बिना एडुकेट अमाउंट से कोई भी बिजनेस सर्वाइव नहीं कर पाता है। एंड इट आल्सो सेटिस्फाइड द नीड ऑफ बिजनेस एंड बिजनेसमैन। प्रॉफिट दोनों की नीड को पूरा करता है, बिजनेसमैन की भी और बिजनेस की भी। बिजनेसमैन की नीड पूरी हो पाती है, प्रॉफिट आता है तो वो अपनी फैमिली को चला पाता है, रन कर पाता है, और अगर प्रॉफिट आता है वो अपने बिजनेस को भी चला पाता है। ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट सर्वाइवल। नाउ द सेकंड इज एक्सपेंशन एंड ग्रोथ। सो बिजनेस कैन ओनली बी एक्सपेंडेड इफ इट इज अर्निंग एडुकेट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट। बिजनेस तभी एक्सपेंड कर सकता है जब वो एडुकेट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट कमा रहा हो। ठीक है, अगर एडुकेट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट नहीं है देन पर्टिकुलर बिजनेस कैन नॉट सीक फॉर एक्सपेंशन एंड ग्रोथ। तो वो बिजनेस कभी भी एक्सपेंशन एंड ग्रोथ के बारे में नहीं सोच सकता जब तक एडुकेट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट नहीं है। अ पार्ट ऑफ प्रॉफिट इज री इन्वेस्टेड इन द एक्सपेंशन एंड ग्रोथ ऑफ द बिजनेस। तो जो पार्ट ऑफ प्रॉफिट होता है वो दोबारा री इन्वेस्ट हो जाता है एक्सपेंशन एंड ग्रोथ के लिए। प्रॉफिट बहुत ज़रूरी है, जब तक प्रॉफिट नहीं आएगा एक्सपेंशन ग्रोथ नहीं हो पाएगी। नाउ थर्ड इज सिंबल ऑफ इफिशिएंसी। सो प्रॉफिट ऑलवेज शो द सिंबल ऑफ इफिशिएंसी। प्रॉफिट इफिशिएंसी शो करता है। अगर लार्जर अमाउंट ऑफ प्रॉफिट आ रहा है बिजनेस के अंदर, इट मीन्स वो इफिशिएंट है, बिजनेस स्मूथली चल पा रहा है और उसका मैनेजमेंट बहुत इफिशिएंटली वर्क कर रहा है। और अगर प्रॉफिट कम आ रहा है और बहुत ना के बराबर आ रहा है और आ भी नहीं रहा है, इट मीन्स वो बिजनेस सर्वाइव नहीं कर पा रहा है, बिजनेस का मैनेजमेंट ठीक नहीं है और वो कहीं ना कहीं इनएफिशिएंट है और बिजनेस स्मूथली रन नहीं कर पाएगा आगे। सो प्रॉफिट इंडिकेट वेदर अ बिजनेस इज बीइंग मैनेज प्रॉपरली और नॉट। प्रॉफिट हमेशा ये शो करता है कि कोई भी बिजनेस प्रॉपरली मैनेज हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। ठीक है, हायर प्रॉफिट इंडिकेट्स इफिशिएंसी ऑफ द मैनेजमेंट। तो हायर प्रॉफिट हमेशा इफिशिएंसी शो करता है मैनेजमेंट की, एंड लोअर प्रॉफिट शोज इनएफिशिएंसी ऑफ मैनेजमेंट। ठीक है, नाउ द फोर्थ इज रिवार्ड फॉर बियरिंग रिस्क। सो बेसिकली प्रॉफिट इज़ अ रिवार्ड फॉर बियरिंग रिस्क। जितना रिस्क लेंगे उतना ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा। मोर रिस्क मोर प्रॉफिट, लेस रिस्क लेस प्रॉफिट। प्रॉफिट इज कंसीडर्ड एज अ प्राइज और अ रिवार्ड पेड टू द बिजनेसमैन फॉर बियरिंग रिस्क। तो प्रॉफिट एक तरह का रिवार्ड है, प्राइज है जो कि बिजनेसमैन को मिलता है रिस्क बियर करने पर। जितना वो रिस्क बियर करेगा उतना ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा। सो बिजनेसमैन ऑलवेज इन्वेस्ट हिज मनी इन द बिजनेस इन ऑर्डर टू अर्न प्रॉफिट। बिजनेसमैन हमेशा ही चाहता है कि वो ज़्यादा पैसा लगाए ताकि ज़्यादा प्रॉफिट आए, इसलिए ही ट्राई टू बियर मोर रिस्क, इसलिए वो ज़्यादा रिस्क भी लेता है। ठीक है, सो द डिज़ायर टू अर्न प्रॉफिट मोटिवेट्स द बिजनेसमैन। जो डिज़ायर है पैसे ज़्यादा कमाने की, प्रॉफिट कमाने की, वो बिजनेसमैन को मोटिवेट करती है टू बियर द रिस्क, ताकि रिस्क को वो बियर कर पाए। ठीक है, ज़्यादा रिस्क बियर करेगा तो ज़्यादा प्रॉफिट होगा। वी कैन से दैट रिस्क एंड प्रॉफिट आर डायरेक्टली रिलेटेड। तो रिस्क और प्रॉफिट दोनों डायरेक्टली रिलेटेड होते हैं एक दूसरे से। हायर द रिस्क मोर इज द प्रॉफिट, लोअर इज द रिस्क लेस इज द प्रॉफिट। ठीक है, नंबर फिफ्थ इज हेल्प्स टू गेन रेपुटेशन और गुडविल। सो प्रॉफिट हेल्प्स द कंपनी इन बिल्डिंग देयर रेपुटेशन और गुडविल। यानी प्रॉफिट कहीं ना कहीं गुडविल बढ़ाता है, रेपुटेशन बढ़ाता है किसी भी कंपनी की। जितना ज़्यादा वो प्रॉफिट कमाएगी उनकी रेपुटेशन बहुत बढ़ेगी, गुडविल बढ़ेगी। बिकॉज ऑफ प्रॉफिट, ज़्यादा हायर प्रॉफिट की वजह से लोन आसानी से मिल जाएगा, बैंक्स आसानी से क्रेडिट दे देंगी और बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हैं वो हमेशा ऐसी ही कंपनी में काम करने की कोशिश करेंगे जहाँ से इसका प्रॉफिट बहुत ज़्यादा हो, क्योंकि जितना ज़्यादा प्रॉफिट होगा उतनी सैलरी उन्हें ज़्यादा मिलेगी। सो प्रॉफिट अर्निंग कंपनीज ऑलवेज हैज़ अ बेटर रेपुटेशन। जितनी प्रॉफिट अर्निंग कंपनीज होती हैं उनकी हमेशा रेपुटेशन ज़्यादा होती है विद अ कंपनी हु इज़ अर्निंग अ लेस प्रॉफिट। ठीक है, अगर कोई कंपनी कम कमा रही है, कम पैसा कमा रही है, कम प्रॉफिट कमा रही है, उसकी रेपुटेशन कम होगी
और जो ज़्यादा कमा रही है, ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर रही है, उसकी रेपुटेशन ज़्यादा होगी मार्केट के अंदर। एंड आल्सो बिकॉज ऑफ हायर प्रॉफिट की वजह से द गुडविल विल बी क्रिएटेड, गुडविल बनती है, एक रेपुटेशन बनती है कंपनी की। बिकॉज ऑफ रेपुटेशन एंड गुडविल इट इज़ वेरी इजी टू रेज लोन्स एंड ऑफ्टन क्रेडिट। उस रेपुटेशन, उस गुडविल से बहुत आसान होता है लोन्स को रेज करना और क्रेडिट को आसानी से अवेलेबल कराना। एंड efficient employees always prefer to work on the organization which is earning higher amount of profit। जितने भी efficient employees हैं वो हमेशा ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करना चाहते हैं जो ज़्यादा प्रॉफिट कमा रही हैं, ठीक है। सो हम कह सकते हैं प्रॉफिट हेल्प्स टू गेन रेपुटेशन। प्रॉफिट हमेशा रेपुटेशन गेन कराती है और गुडविल गेन कराती है कंपनी की। सो बेसिकली दीज आर 5 रोल्स ऑफ प्रॉफिट इन द बिजनेस के अंदर क्या प्रॉफिट के रोल्स होते हैं जो मैंने 1 by 1 डिस्कस कर दिए। थैंक यू।